आज हम आपके लिए लेके आए हैं आईटेल का S23। आईटेल का S23 इतना शानदार मॉडल है कि इतना सस्ता और इतनी स्पेसिफिकेशन वाला फ़ोन आपको इतना सस्ता मार्केट से नहीं मिलेगा। आईटेल S23 8 16 GB रैम, 256 GB मेमोरी और इसमें 128 GB वेरिएंट भी है। 50 मेगापिक्सल बैक कैमरा और 5000 mAh बैटरी के साथ सिर्फ और सिर्फ 34,000 रुपये में आपको इस तरह इससे सस्ता फ़ोन मार्केट में नहीं मिलेगा। इसका कलर चेक करें, वाइट कलर, ब्लू कलर, स्काई ब्लू और इसमें ब्लैक कलर, 3 कलर अवेलेबल हैं, वाइट, ब्लू और ब्लैक कलर। 8 16 GB रैम, 256 GB मेमोरी, 50 कैमरा, 5000 mAh बैटरी। बॉक्स पैक मिलेगा आपको गुलिस्तान वायरलेस खाना से। बहुत शुक्रिया। चलो खुद दोबारा बना।